ओके यहाँ पे है. द बेस्ट पार्ट अबाउट दिस बाइक इज नो, सो व्हाट सॉर्ट ऑफ माइलेज यू कैन एक्सपेक्ट. बिल्ड क्वालिटीज गाइस, सो करेंटली वी आर इन अशोक नगर इन बैंगलोर. यहीं पे आए हैं हम लोग होंडा के शोरूम में. भैया मैं गाड़ी कहाँ लगाएं, आपको आइडिया तो आ गया होगा मैं कौन सी गाड़ी देखने के लिए आए हैं. नीचे पार्किंग लगा रहे हैं क्योंकि ऊपर तो यार है नहीं कोई जगह. ऑलराइट ऑलराइट, यहाँ पे लगाते हैं पार्किंग और चलते हैं शोरूम में. सो गाइस ये तीन कलर्स हैं, मुझे तो पर्सनली रेड पसंद आया. देन देयर इज अ ब्लू, ब्लू और ब्लैक दोनों मैट में हैं. रेड वन इज इन ग्लॉस. दिस इज नाइस सीट. सीट काफी स्पेशियस है राइडर के लिए भी और पिलियन के लिए भी. ये जो आपको लुक दिख रहा है ना, इट्स ऑलमोस्ट टेकन फ्रॉम दिस वन 300R. ऑलमोस्ट सिमिलर है, ही सेइंग सिमिलर है, सेम नहीं है. आप लोग बताओ आप लोगों को कौन सा कलर पसंद आया. डैशबोर्ड इज क्वाइट ह्यूज, इवन ये भी काफ़ी आपको वाइट दिख रहा है. दिस इज ब्लू वन, एक बार के रख देते हैं इसको. रेड कलर देखते हैं. ये ब्रिलियंट लग रहा है. ये डिज़ाइनिंग जो है स्टिकर्स लगे हैं यहाँ पे होंडा के सिल्वर में, लुक्स गुड. बट ये थोड़ा सा ना एग्जैक्टली रेड नहीं है, थोड़ा सा शाइनी है. That's what she said. Switches are basic, but again the quality is top notch. Brilliant switches quality. Yeah, so start basic. I think इसमें hazard का भी है. Tires are from seat or MRF? MRF. Okay. Tires are 150. The rear one. Nice. It's a radial one, right? Both. Front and rear both radial. Okay. This one is 110. Quality looks nice. This is plastic only. Yeah, so what we were discussing last time? Sorry, you don't recollect? Actually, I was asking about, I was looking around 150, 250 cc, but this is the only bike, if I'm not wrong, which comes under the budget below 2.5. Because right now you are saying it's 2.26. Yeah, 2.24 after discount. So like on road price or what? On road price. It's on road price. All the sports bike or naked bike, like if you talk about, you know, like Apache 3110 or, you know, BMW 3110 or Duke, more than 2.5. Correct. Even that 3110 cc Apache and that BMW, they are around 3 lakhs. So this is the only bike. If you see the weight also, it's around 150-160. Yeah, so the power to weight. Yeah, it's very nice. Yeah. The best part about this bike is, it's like a daily commute bike, a very oriented bike. Okay. So it's got all the safety features inbuilt on it. If you see, you have a charging socket. You have a hazard light. It also have socket also charging. Yeah, charging socket. Where it is? Here. Okay, in the side. Yeah. C10. Okay, यहाँ पे है. Okay. So, what sort of mileage you can expect? Easily 33-35 in the city. Around 35. Yeah, on the highways you get around 40. Like, do you have any modification or mods in this, like, available? Right now, not yet. Not available. Because it's a new bike. Okay. So, DRLs are inside, like, only, like... Yeah. Okay. Single horn? Single horn. So, this one is Deluxe Pro variant. So, with this switches we can? So, we have an app called Honda Roadsync. Okay. So, once you download the app, you all right. Do the pairing like. Okay, these buttons are not for like modes and all, like street mode, race mode. No riding mode. Not that, okay. No. So, they are mainly for connectivity? Yes, send calls, disconnect calls, use navigation. Okay, okay. So, this also, have you said, comes with traction control. Hornet doesn't come with traction control. Hornet has normal suspension, it goes upside down. Like upside down suspensions, okay. And completely LED, right? Oh, what's the brake? I am 300 or 270 something? I am not sure. Not sure? Front
276. Rear is 220. Okay, this is sari guard. I think there is some change in the chain also. Chain is a bit different than Hornet, right? Must be, sir. Okay. Okay, okay. Yeah, so currently, is it available for test ride? Yeah, it's available. Yeah, black and red. Red thoda sa peppy color lag raha hai. Black thoda sa, you know, it's like a very decent and elegant sort of, but red looks very charming and delicious sort of color. But ye hai ki isme zyada aapko scratches lag jayenge. Build quality is really nice here. But mujhe thoda sa na yahan pe doubt hai. ये जो ये वाला पार्ट है ना, ये मेरे को थोड़ा सा डाउटफुल है. अगर गिरेगा इन केस बाइक तो डैमेज होगा. दिस थिंग इज एक्स्ट्रा, पता नहीं क्यों दे दिया है. बिकॉज ऑफ डिज़ाइन ओनली आई गेस. DRLs almost Hornet जैसा ये पूरा डिजाइन. हैंडल बट थोड़े से ना रेज लग रहे हैं. आई थिंक ऐसे ही हैं. चला के आइडिया आएगा अच्छे से. बाकी आप देख सकते हैं ना सामने बड़ी है. पता चलेगा नहीं आपको कि Hornet बड़ी है कि ये बड़ी, जब तक आप सामने से पास से नहीं देखोगे. ये स्ट्रेच यहाँ पे कोई बेटर होगा, लाइक लेस ट्रैफिक ऐसा कुछ? राइट नाउ इज द बेस्ट टाइम बिकॉज़ आई थिंक यही रोड पे पकड़ू ना मैं, लाइक यहाँ से लेके वो एंटर. स्लाइटली लॉन्गर रोड, यू कैन टेक अ राइट, ओके, व्हिच इज लाइक अ यू टर्न. यू कैन सी दोस कार्स गोइंग ऑन द ऑपोजिट रोड. ओके, सो दिस डिस्प्ले एंड द वन इन आर इज सेम नेगेटिव एलईडी ओनली, बट द थिंग्स ऑन इट इज वेरी गुड. साइड स्टैंड कट ऑफ सेंसर इज देयर? ओके. Okay. Yeah. All right. थोड़ा नीचे लग रहा है मुझे. Obviously, you know, after switching it from V-Strom, थोड़ा सा नीचे है, but still, it's sort of Apache only. भाई साहब बहुत बढ़िया इसका यू टर्न है. इसका जो टर्निंग रेडियस है बहुत सही है. क्लच इज अगेन दैट मस्का वन टाइप्स जो हाईनेस में था. ब्रेक इज रियली नाइस. रियर ब्रेक इसका 270, आई थिंक 230 बोला था उसने. 230 है तो 50, इट्स नाइस. ऑलराइट, थर्ड गियर गाड़ी में स्मूथनेस है. और आप जो पैर इसको रखते हो ना, कम्प्लीटली आपको कंफर्ट फिट देता है यहाँ पे, लाइक प्रॉपरली आपका फिट आ रहा है यहाँ पे. ओके, फर्स्ट गियर पे टर्न करते हैं एक बार. इट्स नाइस. हैंडल थोड़ा सा आपको वाइड लगेगा, व्यू काफ़ी अच्छा है. डिस्प्ले इट्स क्वाइट नाइस. 300cc बाइक है. मुझे पसंद आया, स्पेशली इसका ग्रिप जो है और जो हैंडल बार पे स्विचेस है. निम्बल है, बहुत छोटा गाड़ी है, मतलब सॉर्ट ऑफ नेकेड ही है. स्मूथनेस है, मैं थोड़ा सा रेव करता हूँ अराउंड 5000. वाइब्रेशन ऐसा कुछ नहीं है. फ्रंट ब्रेक इज ऑल्सो वेरी रिस्पॉन्सिव. ABS सेंस हो जाता है. थोड़ा सा आगे चलते हैं. सेकेंड गियर, गियर बॉक्स इज वेरी स्लिक, स्मूथली गियर स्विच हो रहे हैं. होंडा का मुझे यही बहुत पसंद है, स्विच क्वालिटी, स्पेशली द बिल्ड क्वालिटी, स्विचेस, इंजन रिफाइनमेंट. सच कहूँ कॉन्फिडेंस के मामले में अगर मैं बोलूँ ना कि मतलब गाड़ी पे बैठने के बाद जो चलाने पे जो कॉन्फिडेंस आना चाहिए, वो मेरे को इस लाइक 19-20 का ही लग रहा है. कंप्लीट वो कॉन्फिडेंस जैसा नहीं फील हो रहा.
स्क्रीन काफ़ी क्लियर विजिबल है, थोड़ी देर यहाँ पे खड़ी करते हैं। ब्रेक्स आर एक्सीलेंट, एक्सीलेंट ब्रेकिंग आफ्टर कमिंग फ्रॉम अपाचे वी स्टॉर्म, ब्रेक्स आर रियली एक्सीलेंट। आराम से आपके पैर लगेंगे, मैं 5'9" हूँ, कंफर्टेबली पैर लग रहा है। अच्छा टर्न लेता है, इट्स अ स्ट्रीट रेसिंग बाइक। तो ओनली थिंग इज पीपल दो चीज़ की कंप्लेंट कर सकते हैं लोग, एक्चुअली ये कंप्लेंट कर सकते हैं कि 300cc की बाइक है, इंजन चेंज किया हुआ है, इंजन उन्होंने सेम नहीं लिया, किसी भी बाइक का इंजन उन्होंने नहीं उठाया हुआ, तो फिर लुक्स हॉर्नेट के क्यों दे दिए हैं? ये एक कंप्लेंट मुझे लगता है लोग कर सकते हैं, और ये मुझे भी थी। अब जब मैं ट्राई कर रहा हूँ, मुझे लग रहा है कि दिस इज़ मेंट फॉर सिटी, बट सिटी के साथ साथ आप इसको टूरिंग पे भी लेके जा सकते हो, लाइक शॉर्ट राइड्स 300 किलोमीटर 400 किलोमीटर। आई डोंट थिंक आपको इशू होगा, बिकॉज सीट्स काफ़ी फर्म है, सीट्स मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी, कंफर्टेबल सीट्स हैं, इवन पिलियन के लिए भी काफ़ी बड़ी सीट है। कुछ भी बोलो, मुझे ब्रेक्स बहुत पसंद आए इसके। हैंडलिंग में ऐसा लग रहा है हल्का सा मुझे आउट ऑफ कॉन्फिडेंस लग रहा है, मे बी आई डोंट नो व्हाई। बाइक ऐसा लग रहा है चिपक के नहीं चल रही रोड पे, बट मे बी वो मेरा ही वहम होगा। लगाते हैं गाड़ी यहाँ पे, अभी काफ़ी हो गया है। गेयरबॉक्स काफ़ी स्लिक है, करते हैं बात अपने वी स्टॉम पे जाके। अगर मैं साइड स्टैंड खोलूँगा ना, साइड स्टैंड करने पे आपको गाड़ी पे यहाँ पे दिख जाता है सिंबल। या इट्स ओके, सो स्क्रीन के बाहर भी आपको मतलब उसके आइकन्स दिए हुए हैं। ओके, दिस आइकन इज फॉर ट्रैक्शन। ओके, ट्रैक्शन के लिए। Traction, if you want turn off traction, you can turn it off. Okay, we can turn off, okay. Okay. What is seat height? Any idea? 785. Actually, काफी लग रहा है, नीचे लग रहा है। या उसका उसका यामा का कितना R15 का? Should been riding Yamaha R15 since? 5 years. Oh, 5 years. Any plan for upgrading to Honda? I would love to, but I'm not in India, so I'm going. Okay, going outside. Congratulations. Advance, huh? ये अच्छा एक्सेसरी दिया हुआ है यार इसका। This one grill. That's nice. चलते हैं शोरूम में। करेंटली हमने ये चलाई है, दिस वन ब्लू, रेड पे बैठ के देखते हैं एक बार। That's what she said. इसका मैंने टेल सेक्शन दिखाया नहीं आपको। टेल लाइट इज नाइस, दैट्स हाउ इट लुक्स लाइक। आई लाइक रेड पर्सनली। केबल मैनेजमेंट इज ऑल्सो वेरी नाइस। एक्चुअली दिस बाइक इज सॉर्ट ऑफ लाइक हाइब्रिड, यू कैन इवन टूर ऑल्सो इन दिस बाइक। ओके, लाइट्स ऑन नहीं होता। ओके, सो विदाउट स्टार्टिंग लाइट नहीं होगा। समटाइम्स व्हेन यू स्टॉप ऑन द हाईवे यू वुड वांट टू टर्न द हजार्ड लाइट ऑन। ओके, बट दिस नंबर प्लेट इज नॉट हिंडरिंग विद द हेडलाइट, मेन हेडलाइट। नो। ओके, दिस मास्किंग प्लेट व्हाट वी हैव पुट इज एक्चुअली लो। ओके, इट विल कम। ओके, कम अप। ओके, ठीक है ठीक है। कंफर्ट बाइक, ओके। आई थिंक इसका हैंडल भी थोड़ा वाइड है एज कम्पेयर टू दैट वन ना। आई थिंक द डिस्टेंस इज द सेम। सेम, इट्स जस्ट दैट दिस इज लोअर एंड दैट्स हायर, यू कैन सी हियर। या मैं एक्चुअली वही सोच रहा था कि काफी रेज्ड है। या क्वाइट रेज्ड। मोर स्लाइटली मोर अग्रेसिव, लिटिल अग्रेसिव, एंड आई थिंक प्राइस इज आल्सो वेरी मच डिफरेंट। या दिस इज 3.5 lakhs। ओके, 3.5 lakhs। So it's completely like included with insurance and everything. Zero debt? Zero debt. No. Okay. And what about financing? Which bank is there? Tied up with IDFC, ICICI and Kotak. So whichever comfortable you are, you can. And interest rates? 6.57. Flat. We have a special tie up. Okay. Honda with these banks. Okay. That's why we have IDFC. Okay. Any limited bank. We don't have the major bank. And what's the booking amount? 5,000, sir. ओके शरण, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, आई विल बी कॉन्टेक्टिंग यू। ओके ओके, थैंक यू। ख़त्म हो गया अपना सीन यहाँ का। गाइस वेरी नाइस, मज़ा आया काफ़ी, मुझे काफ़ी कुछ पता चला।
ये अपनी आरएस पड़ी हुई है यहाँ पे। ओ भाई साहब, अफ्रीकन ट्विन पड़ी है यहाँ पे यार। दिस इज़ नाइस भाई, गजब के फीचर्स हैं। देखो आप स्क्रीन देखो इसकी, बटन्स देखो यार, ऐसा लग रहा है तुम चलता फिरता एरोप्लेन चला रहे हो। स्विच गियर ज़बरदस्त है इसका। इतनी चौड़ी बाइक, भैंस की आँख फूली हुई है पूरी। ये आई थिंक CB 500X है, ये पुराना मॉडल है, नया अभी आने वाला है। ये होंडा का ही बेसमेंट है, होंडा का ही है। ओके ओके, आपका क्या क्या काम है यहाँ पे? ओके सर, छोटा होता है। चलो थैंक यू। चलो कैसे बात करते हैं प्रॉपरली कि मेरा पूरा एक्सपीरियंस क्या रहा और क्या रहे मेरे इम्प्रेशंस। सो लेट्स स्टार्ट विद व्हाट आई डिडंट लाइक अबाउट दैट बाइक एंड व्हाट आई लाइक अबाउट द बाइक। टू बी ऑनेस्ट, जो मुझे अच्छा लगा इस बाइक में वो मुझे पहली चीज़ जो लगी द क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी बोल लो, स्विच गेयर, आपका हैंडल बार, आपका जो बॉडी पे जो आपका जो वर्क किया हुआ है, जो फाइबर यूज़ किया गया है, एवरीथिंग इज़ लाइक वेरी गुड क्वालिटी। 300cc गियर में बात करूँ तो वेरी नाइस। दूसरी चीज़ जो मुझे आप मतलब बाइक में बैठते ही पसंद आई, दैट वॉज द क्वालिटी, लाइक प्रीमियम क्वालिटी जो वो लोग दे रहे हैं ना। लाइक क्लच दबाने पर ऐसा लगता है कि यार क्लच काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या फिर पूरा फ्री हो गया, इतना फ्री है क्लच। और अगर हम प्रीमियम क्वालिटी की बात कर ही रहे हैं तो गियर बॉक्स देख लो यार, एकदम स्लिक गियर बॉक्स है, स्लिपर क्लच, और क्या यू नो गियर शिफ्ट हो रहा है डाउन और अप शिफ्ट वेरी नाइसली, लाइक बटर स्मूथ। तीसरी अगर मैं बात करूँ जो मुझे पसंद आया इस बाइक के अंदर, वो मुझे आया कि इसका जो पावर टू वेट रेशियो है, आपको पावर बहुत मिल रही है। 24-25 के अराउंड आपको इसका पावर और टॉर्क मिल रहा है, और बाइक सिर्फ 155 kg अराउंड है। सो दैट्स वन ऑफ द बेस्ट थिंग अबाउट दिस बाइक। रेस्ट इफ आई टॉक अबाउट थिंग्स विच आई डिडेंट लाइक, तो जो वो कहते हैं ना एक राइडर कनेक्ट जो होता है बाइक के साथ, इवन दो मैं नेकेड से V-Strom पे आया था, तो जब मैंने V-Strom का टेस्ट राइड लिया, आई फेल्ट वेरी कनेक्टेड, और वो मज़ा आ रहा था चलाने में। इट वॉज लाइक फन टू राइड, मे बी बाद में बोरिंग सा हो गया, आई डोंट नो क्या, बट जब आप फर्स्ट टाइम कोई बाइक को बैठते हो चलाते हो तो जो फील आती है ना आपको, जो वाइब आती है ना, वो मेरे को इस बाइक से कहीं ना कहीं मिसिंग थी। इट वॉज लाइक आई एम समवॉट डिसकनेक्टेड विद दैट बाइक। तो वो मुझे उस बाइक में थोड़ा सा इशू लगा, मे बी बिकॉज ऑफ दी लो सीट हाइट, द वाइड हैंडल थिंग, क्या था, आई मीन आई डोंट नो यार, बट कुछ तो लोचा था। दूसरी चीज़ मुझे पसंद नहीं आई कि जब तक इस बाइक को आप लोग 300cc में डालोगे, तो 300cc में ना बहुत सारे ब्यूटीफुल बाइक्स हैं, इवन तो कोई 50,000 ज़्यादा है, कोई 60,000 ज़्यादा है, बट इस बाइक में ना वो एक्स फैक्टर नहीं है। एनी हाउ एट द एंड ऑफ द डे लुक्स मैटर, क्योंकि वही आपके अंदर की नो इंद्रियों को खोलता है और आप में वो हार्मोन जगाता है और आपको यू नो फीलिंग आती है और कुछ अलग सा महसूस होता है। तो लुक्स मैटर भाई, जिसको मानना है वो माने, जिसको नहीं मानना है वो ना माने। तो लुक्स के बारे में बात करूँ, खराब नहीं है, बट अगेन 300cc की बाइक है, वही होंडा वाले लुक्स कैसे काम चलेगा, कैसे बात बनेगी, तो वो चीज़ मेरे को पसंद नहीं आई। आई थिंक ये यही मैं मेंशन करूँगा, ज़्यादा मुझे अभी नेगेटिव बोलना नहीं है। और अगर मैं पॉजिटिव साइड्स में और बोलूँ तो स्पेशली 110 सेक्शन का फ्रंट टायर, 150 सेक्शन का रियर टायर, दोनों रेडियल, ब्रेक्स इतने बढ़िया, निसिन के आई थिंक ब्रेक्स बोले, लाइक सॉलिड ब्रेक है यार, सिर्फ नंबर्स के मामले में वो हिट नहीं कर रहा है भाई, आपको दिख रहा है, आपको क्वालिटी और वो महसूस हो रहा है चलाते वक्त, वो क्वालिटी आपको लग रही है कि भाई हाँ कि तोड़ू वाले ब्रेक्स हैं बॉस इसके अंदर, नॉट सम जोक। तो टायर्स बोल लो, ब्रेक्स बोल लो, स्विच गियर बोल लो, एवरीथिंग इज लाइक टॉप नॉच क्वालिटी, मैं वो नहीं बोलूँगा, सब बढ़िया है। बट जो मैंने बताया दो चीज़ें जो मुझे मेजोरिटी ऑफ द टाइम लगा कि कनेक्ट नहीं हो रहा है, और यू नो इन टर्म्स ऑफ डिज़ाइन एंड ऑल। सो या दैट्स इट गाइस, दैट्स ऑल इन दिस वीडियो ऑफ माई क्विक फर्स्ट इंप्रेशंस, वॉक अराउंड कह लो, टेस्ट राइड कह लो, दैट्स ऑल विद होंडा 300F।